क्या अचानक से शुरू हुई टिनाइटिस की प्रॉब्लम को ठीक किया जा सकता है? आइए पेशेंट का फीडबैक सुनते हैं। जितेंद्र कुमार जी, बहुत बहुत शुक्रिया सर अपना ऑडियो फीडबैक हमारे साथ शेयर करने के लिए। आप सर मुझे बताएंगे कि आपकी उम्र क्या है और आप कहाँ रहते हैं? मेरा उम्र 42 साल है मैडम। और आप कहाँ रहते हैं? और हम बिहार का नालंदा जिला का रहने वाला हूँ। अच्छा सर, आपको ये टिनाइटिस का प्रॉब्लम कैसे स्टार्ट हुआ? टिटाइनिस का प्रॉब्लम हमरे अंदाजा से है मैडम की 7-8 साल हो गया हो। अच्छा, क्या क्या रीजन था इसका, कैसे शुरू हुआ ये पता नहीं, एक भाई काम करता था तो उतना ध्यान नहीं देते थे, चल रहा था जिंदगी किसी तरह। अच्छा, ध्यान नहीं देते थे, कैसों तकलीफ नहीं होता था। अचानक ही शुरुआत हुई इसकी? ये अचानक कि हम मोबाइल सर्च कर रहे थे सुबह सुबह, जी। तो टिटानिस के बारे में ही जानकारी आ रहा था मोबाइल यूट्यूब पे। ऐसा हो जाएगा, ऐसा हो जाएगा, ऐसा बीमारी हो जाएगा, ऐसे तरह तरह का, बहुत तरह का जी। उसमें आ रहा था। तो ये हम डॉक्टर के पास चले गए बिहार शरीफ में ही। बोला इसका इलाज नहीं है और दवा दिया, लेकिन हमको दवा से महसूस नहीं है। उस दिन से हमको ज्यादा होने लगा। अच्छा। तो गए डॉक्टर के पास, कहे जिसका इलाज नहीं है, दवाई खाओ, अगर ठीक हो गया तो ठीक है, हाँ। अरे तो नहीं होगा। फिर पटना चले गए एम्स में दिखाने, एजीएम में, इंदिरा हॉस्पिटल में। जी जी। वहां भी गए तो वहां भी बताया कि इसका दवाई नहीं है, बस आप बस स्थिर रखिए और इसको जो भी सनसनाहट उसको इग्नोर करना शुरू कर दीजिए। अच्छा। तो कुछ दिन तक चला। फिर गए हरिद्वार भी गए बाबा रामदेव के पास। अच्छा। वहां भी दवा 5-6 महीना खाया, थोड़ा सा रिलीफ हुआ, दवा को हम छोड़ दिया। तो आपने काफी दवाइयां ली इसकी, बट आपको उससे कोई भी फर्क नहीं दिखा? नहीं, फर्क नहीं दिखा। तो फिर आपका यूट्यूब पर देखा। अच्छा, यूट्यूब पे देखा, ठीक है। यूट्यूब पे देखा, वही कॉल किया हमने। अच्छा, तो आपने हमारा ट्रीटमेंट ऑनलाइन शुरू किया था ना जुलाई में लास्ट ईयर? हाँ, ऑनलाइन में किया था। आप क्लिनिक आए थे? नहीं नहीं, ऑनलाइन ही, फोन से बात हुआ था। फोन से बात हुआ था। तो जैसे आपको पता है सर कि काफी पेशेंट्स को बहुत डाउट होते हैं कि ऑनलाइन ठीक होगा नहीं होगा, फेक तो नहीं है, तो आपके नहीं, ऐसा हमको भी ऐसा ही महसूस होता था जी कि क्या है, नहीं है, इतना पैसा लग रहा, ठीक होगा नहीं होगा। जी बिल्कुल। लेकिन थोड़ा रिलीफ है, बस इतना खुशी है कि रिलीफ है। तो आपको ऐसा तो नहीं हुआ हमारी साइड से हमारी सर्विसेज में कोई प्रॉब्लम मिली हो, डिवाइस नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ। ट्रीटमेंट बहुत अच्छा है और बार बार कॉल करके ही पूछते रहते हैं। अभी तक तो कॉल करके पूछा ही जा रहा है। जी सर। एक साल होने जा रहा है। जी, आगे एक साल से ऊपर हो गया। ऊपर हो गया 1 साल से। हाँ, 1 साल से ऊपर हो गया, फिर भी फीडबैक लिया जा रहा है। बिल्कुल, आगे भी लेंगे जब तक है नहीं है, इतना पैसा लग रहा, ठीक होगा नहीं होगा। जी बिल्कुल। लेकिन थोड़ा रिलीफ है, बस इतना खुशी है कि रिलीफ है। तो आपको ऐसा तो नहीं हुआ हमारी साइड से हमारी सर्विसेज में कोई प्रॉब्लम मिली हो, डिवाइस नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ। ट्रीटमेंट बहुत अच्छा है और बार बार कॉल करके ही पूछते रहते हैं। अभी तक तो कॉल करके पूछा ही जा रहा है। जी सर। एक साल होने जा रहा है। जी, आगे भी ऊपर हो गया। ऊपर हो गया 1 साल से। हाँ, 1 साल से ऊपर हो गया, फिर भी फीडबैक लिया जा रहा है। बिल्कुल, आगे भी लेंगे जब तक आप पूरे ठीक नहीं होंगे। तो अगर मैं पूछूं सर, 100 में से अभी कितना प्रतिशत लग रहा है कि बेहतर है आपको? अभी तो हमें लग रहा है मैडम 60% लग रहा है। चलिए, तो बहुत अच्छी बात है। तो जैसे आपका इस टिनाइटिस की बीमारी की वजह से और भी चीजों में दिक्कत होती थी, कहीं ध्यान लगाने में चिड़चिड़ापन? मैं ध्यान नहीं लगता था, मन नहीं लगता था, क्या करते समझ में नहीं आता था कि क्या करे। वो सब नींद का टेबलेट लेके सोना स्टार्ट कर दिया था। उन सब में आराम है अभी आपको, नींद में? हाँ, उस समय कोई तरह का दिक्कत नहीं है। बहुत अच्छी बात है सर। आप मुझे बताइए कि जैसे आपका अभी ये टिनाइटिस का प्रॉब्लम पूरा ठीक हो गया, आपका क्वालिटी ऑफ लाइफ बेहतर हो गया है, तो जो पेशेंट्स अभी आपको अब आपके ऑडियो फीडबैक को सुनेंगे, आप उनको कोई अपना एक वो बताना चाहते हैं कि जब उनको कोई दिक्कत हो तो वो कहाँ जाए, किससे कंसल्ट करें, किसको दिखाएं? मेरे जिला में भी 2-3 आदमी को ऐसा ही प्रॉब्लम था, बताए उसको, लेकिन वो जा नहीं रहा, तो उसको हम क्या करें। अच्छा, मतलब उन्होंने, लेकिन हम तो यही सलाह बताया कि जाओ टच करो, बात करो। अच्छा, आपने उनको हमारा बताया कि आप डॉक्टर? हाँ, बताया कि हम भी लाए हैं, ट्रीटमेंट करवाया डॉक्टर स्पेक्ट्रम से, डिवाइड आता है, उसको हम यूज कर रहे हैं। अच्छा। अब वो या तो आप प्राइस हो के भाग जाता है, क्या करता है। हाँ सर, वो तो देखिए उनका पर्सनल रीजन होगा। बाकी आप है 2-3 को, मेरे से भी कम उम्र का है वो। अच्छा। मेरे से उम्र ज्यादा है, 2 को हम बताया है, हमारा ही मोहल्ला का है कि ऐसा ऐसा है प्रॉब्लम, मेरे साथ भी हो रहा है भाई। हम तो ट्रीटमेंट डॉक्टर स्पेक्ट्रा से ले रहे हैं, हमको तो रिलीफ मिल रहा है। बिल्कुल सर।
वो देखिए सर, वो सबका अपना अपना है रीजन, जब जिसको लेना होगा वो अपने तरीके से लेंगे। हाँ लेगा, जिसको महसूस होगा वो लेगा ही। बिल्कुल सर, बाकी आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने हमारे साथ अपना इतना अच्छा ऑडियो फीडबैक शेयर किया। और आप ये आखिरी चीज सर, क्या मैं ये यूट्यूब पे डाल सकती हूँ बाकी पेशेंट्स को अवेयरनेस देने के लिए? डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। धन्यवाद सर। थैंक यू।